हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जीरो एसोसिएशन। तो आज हम लोग कानीज मेथड के बेस पर बीम की स्टडी करेंगे और हम समझेंगे कानीज मेथड होता क्या है उसके बारे में पूरा। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर एक फिगर मैं बनाता हूँ। दिस इज अ फिक्स्ड बीम एट बोथ एंड। एक बीम है जो दोनों एंड से फिक्स है। इसमें दो सपोर्ट्स वर्क कर रहे हैं। फर्स्ट स्पान ए बी पर यूडीएल वर्क कर रहा है, ए बी। यहां पर एक 5 किलो न्यूटन का पॉइंट लोड वर्क कर रहा है, 5 किलो न्यूटन। जहां से यहां की डिस्टेंस है 3 मीटर, फ्रॉम हेयर डिस्टेंस इज 2 मीटर। Then there is also a point load at mid span of the beam. Length is 2.5 meter and here also 2.5 meter. So and the intensity of UDL is 2 kilonewton per meter. This is I, this is 2I. This is also I. So this is A, B, C, and this is D. Okay. The length is 6 meter for AB. So, and BC is 5 meter, and CD is also 5 meter. Okay. So first of all, what is our first process? So our first step is for finding fixed end moment. So for finding fixed end moment, we have certain formulas. So for span AB, the formula is for MAB, we have WL square by 12, because this is UDL. So WL square upon 12 minus, so we got the value of minus 2 into 6 square upon 12, this will become minus 6. Similarly, MBA, WL square upon 12, same value, so we got plus 6. By finding this plus ka, isi formula ko hum put karenge. Then, for MBC, MBC ke liye, यहां पर पॉइंट लोड है डिफरेंट स्पान पर, तो हमारे पास फॉर्मूला होता है डब्ल्यू ए बी स्क्वायर अपॉन एल स्क्वायर। तो फॉर हियर डब्ल्यू इज 5 किलो न्यूटन माइनस ए इज 3, बी इज 2 स्क्वायर अपॉन एल स्क्वायर इज 5 स्क्वायर, एंड दिस विल बिकम माइनस 2.4 किलो न्यूटन मीटर। एंड सिमिलरली MCB, for MCB also, the formula become plus W B A square upon L square, and this value become plus 5 into 2 into 3 square upon 5 square, and this will become plus 3.6. Okay. Then here for span CD, so MCD, this point load is working at the mid of the span. So formula is WL by 8. So WL by 8. So this will become 8 into L is 5 upon 8. 8 it cancel. This will become minus 5. And similarly, MDC will be equal to plus 5 with the same formula. तो यहां पर हमारा फिक्स्ड एंड मोमेंट आ गया विद द हेल्प ऑफ ऑल फॉर्मूला। फॉर सेकंड स्टेप व्हाट वी हैव टू डू, फॉर सेकंड स्टेप हमें सेकंड स्टेप के लिए, तो फॉर सेकंड स्टेप वी हैव टू फाइंड रोटेशन फैक्टर्स फॉर दिस।
So this is rotation factor. Okay. So for finding rotation factor, we are making the similar tables. So first is joint member relative stiffness K, sum of relative stiffness sigma K, okay, distribution factor and rotation factor, which is equal to minus 0.5 into distribution factor. So यहाँ पर एक नया term introduced हुआ distribution rotation factor, जिसका formula हम यहाँ से निकाल सकते हैं. So just figure को आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर दो joints हैं B and C. For B there will be two members BA and BC. Similarly there will also CB and CD also two members. Then for K the formula is I by L, so I by 6 here. For BC is 2i, I ki value 2i hai, I by 5. Then here also 2i by 5 and here also I by 5. So what we got, just add these two values, we got 17i by 30. Here 3i by 5. Then for distribution factor, just divide these values. So when we divide I by 6 to 17i by 30, we got 5 by 17. Jab 2i by 5 divide by 17i by 30, this will become 12 by 17. Here also 2i by 5 divide by 3i by 5, this will become 2 by 3. I by 5 divide by 3i by 5, this will become 1 by 3. So simple, in mein 0.5 ka multiply karenge minus sign ke sahayak, to humko milega 0.147. Yahan par minus 0.353, for here minus 0.333, for here also minus 0.167. okay, so jab hame rotation factors ki value mil jayegi, hum apne agle process par badhenge, and that is for distribution of moment. Same hum moment distribution method ki tarah hi isko treat karenge is problem ko, aur हम इसको सेम उसी तरह ट्रीट करेंगे और उसी की तरह हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे. तो आवर थर्ड स्टेप इज फॉर फाइंडिंग रिजल्टेंट ऑफ रिजल्ट रोटेशन मूवमेंट. ओके, सो व्हाट वी हैव टू डू, हम जैसा एक बीम बनी थी हम सिमिलर एक स्ट्रक्चर बनाएंगे. दिस इज माय बीम, जहां पर ज्वाइंट था वहां पर हम एक स्क्वायर बना दें. ओके, तो यहां पर हमारे पास दो ज्वाइंट थे तो हम दो स्क्वायर बना देंगे. के बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर एक छोटा सा स्क्वायर और बनाएंगे. ओके, तो ये जो छोटा सा स्क्वायर हमारे पास बन के आ गया, इसमें हम कुछ वैल्यूज पुट करेंगे. वो वैल्यूज हमें पहले मिल चुकी हैं. ओके, कहां पर मिली हैं, फिक्स्ड एंड मोमेंट. तो हम यहां पर ये मान के चलेंगे ये ए है, बी है, सी है और ये पॉइंट डी. ओके, सिमिलर. अब यहां पर क्या होगा, जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा होगा ए बी सी डी, तो जहां पर यहां पर जॉइंट्स थे हमने वहां पर वैल्यूज पुट कर दी. ठीक है, कौन सी, ए पर हमारे पास क्या थी, फिक्स्ड एंड मोमेंट की वैल्यू, दिस इज माइनस सिक्स, सिंपल. ठीक है, यहां पर भी थी प्लस सिक्स, ने यहां रख दी. यहां पर थी माइनस 2.4, यहां रख दी. यहां पर थी प्लस 3.6, यहां पर रख दी. यहां पर थी माइनस 5 जो हमने यहां रख दी. यहां पर प्लस 5 थी जो हमने यहां पर रख दी.
ये हमारा सिमिलर हो गया। अब हमें क्या करना है, ध्यान समझिएगा, अब हमें क्या करना है, 6 और 2.4 को माइनस करना है। 6 माइनस 2.4 हमारे पास आएगा 3.6, प्लस का जो वैल्यू हम यहां पर रख देंगे 3.6। सिमिलरली यहां पर प्लस 3.6 माइनस 5, तो वी गॉट माइनस 1.4, और ये 1.4 की वैल्यू हम यहां पर रख देंगे माइनस 1.4। समझ में आ गया वैल्यूज कहां से आई। यहां पर हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे स्ट्रेट लाइन। देन एक चीज याद रखिएगा, हमेशा फिक्स्ड एंड पर, क्या हमेशा फिक्स्ड एंड पर वैल्यू जीरो होती है। तो यहां पर हम वैल्यू रख देंगे जीरो, यहां पर भी हम वैल्यू रख देंगे जीरो, हमें ये वैल्यूज पहले से, ठीक है। देन अब हम अपना डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, जो हमारे पास रोटेशन फैक्टर यहां पर आए थे पिछले स्टेप में, हमारे पास कुछ रोटेशन फैक्टर आए थे, उनको हम इस फिगर में पुट कर देंगे। तो जस्ट पुट द वैल्यूज ऑफ रोटेशन फैक्टर। तो हियर माइनस 0.147, ओके, यहां पर 0.353, ओके, यहां पर माइनस 0.333, सिमिलरली यहां पर माइनस 0.167, ओके। तो ये चारों वैल्यूज हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर की आ गई। अब हमें क्या करना है, ध्यान समझिएगा, यहां पर हमें क्या करना है, मैं यहां पर लिखता भी जाऊंगा साथ में, हमें क्या करना है, जो एंड मूवमेंट है उनको जोड़ना है। तो हमें क्या करना है, यू हैव टू जीरो प्लस माइनस 1.4 प्लस जीरो, मतलब आपने इसको प्लस इसको और ये कॉर्नर के मूवमेंट को जोड़ा, क्योंकि बीच में कुछ नहीं है। तो आपने इनको जब जोड़ा तो आपके पास क्या वैल्यू आई, यू गॉट द वैल्यू ऑफ माइनस 1.4। अब आप 1.4 का मल्टीप्लाई करेंगे, सबसे पहले माइनस 0.333 में, जब इसमें आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई वैल्यू आएगी, और वो वैल्यू आएगी 0.466। तो आप यहां पर उस वैल्यू को रख देंगे, तो आप रख दोगे यहां पर प्लस 0.466, ओके। देन आफ्टर आप क्या करोगे, आप सिमिलर वैल्यू में, इसी 1.4 वैल्यू में इस रोटेशन फैक्टर का मल्टीप्लाई करोगे, किसका, माइनस 0.167। जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपको आएगा 0.234, और इसको आप यहां पर, ठीक है। अब इस वैल्यू का हमारे पास काम खत्म हो, ठीक है। अब यहां पर क्या हुआ, हमारे पास जब हमने यहां पर वैल्यूज मिल गई हमें, तो हम इसे साफ कर देते हैं। इसके बाद क्या हुआ, अब हमारे पास कुछ वैल्यूज नीचे आ गई हैं, इन वैल्यू को अब हमें सिमिलरली आगे भी सॉल्व करना है। सो हमें आप क्या करेंगे, अब हम इस वैल्यू को, मींस प्लस 0.466 प्लस 3.6 प्लस 0। अब क्या हुआ, इस बी पॉइंट के लिए एंड कंडीशन ये हो गई, तो इसको प्लस 3.6 प्लस 0 आपने किया, तो आपके पास वैल्यू आई, आपके पास जो वैल्यू आएगी, एक सेकेंड मैं भी साथ में जोड़ता जाता हूं, 0.466 प्लस 3.6, तो हमारे पास वैल्यू आएगी 4.066, और इसी को आपको मल्टीप्लाई करना है पहले इससे फिर इससे। तो आप पहले मल्टीप्लाई करोगे माइनस 0.147, तो आप मल्टीप्लाई करोगे माइनस 0.147, तो यहां पर आएगा 0. माइनस का 0.598, तो आप यहां पर रख दोगे, तो माइनस 0.598, ओके। देन आप क्या करोगे, आप सिमिलरली इसको साफ कर दो। अब आपको क्या करना है, आपको वही वैल्यू को इससे मल्टीप्लाई करना है। सो जब आप इस वैल्यू को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास आया था 4.066, मल्टीप्लाई आप करोगे
माइनस 0.353 में तो आपके पास आएगा 1.435। ओके, तो आप मल्टीप्लाई किससे करोगे, 0. माइनस का 353 में, तो यहां पर आएगा माइनस 1.435। ओके, जब ये वैल्यूज आ जाएंगे आपके पास माइनस 1.435, तो आप सिंपली इसको, तो आपके पास कुछ वैल्यूज आ गई यहां पर बी और सी एंड पर। तो जब आपके पास बी और सी एंड पर वैल्यूज आ गई, तो आप सिमिलरली इसको आगे प्रोसीड कर सकते हो, जिस प्रोसेस को आपने यहां पर किया उसी को आगे फॉलो करते हुए। बट अब क्या करेंगे हम, अब यहां पर हम क्या करेंगे, हम जो एंड कंडीशन है वो हमारे लिए अब चेंज हो चुकी है। अब हमें क्या है, 1.4 में हमें इसको जोड़ना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर जीरो नहीं है, तो वी हैव टू माइनस 1.4 एंड देन माइनस 1.435। दिस विल बिकम, मतलब आपको जीरो प्लस माइनस 1.4 प्लस माइनस 1.435, तो दिस विल बिकम माइनस 2.835। और इसका मल्टीप्लाई हम करेंगे माइनस 0.333 में, इसका मल्टीप्लाई हम करेंगे माइनस 0.333 में, और ये आएगा 0.944। तो हम यहां पर रख देंगे, सो 0.944। ओके, सिमिलरली फिर इसी वैल्यू का मल्टीप्लाई हम करेंगे 0.167 में, तो हम करेंगे मल्टीप्लाई माइनस 2.835 मल्टीप्लाई बाय माइनस 0.167 एंड दिस विल बिकम 0.473। तो यहां पर वैल्यू जो आएगी मेरी वो आएगी प्लस 0.473। ओके, तो मेरे पास आ जाएगी 0.473। ओके, तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाएंगी इस किससे मल्टीप्लाई करने पर, इसका मल्टीप्लीकेशन 0.167 में करने, किससे, माइनस 0.167। ये स्टेप आपको समझ में आ गया होगा। देन अगला स्टेप, सिमिलरली क्या करेंगे, फिर हम इस पॉइंट के लिए पॉइंट बी पर हम यही सेम प्रोसेस दोहराएंगे। तो सिमिलर प्रोसेस के लिए हमको क्या करना होगा, जस्ट ऐड 0.944, ये मतलब प्लस 0.944 प्लस 3.6 प्लस 3.6 एंड दिस विल बिकम 4.544। और इसका आप पहले मल्टीप्लाई करेंगे माइनस 0.147 में, माइनस 0.147 में, और यहां पर वैल्यू आ जाएगी माइनस 0.668, क्योंकि 7 9 आ रही, तो 8 हम लिख लेते हैं। सिमिलर ये जब हो जाएगा तो इसी का मल्टीप्लाई मैं कर दूंगा माइनस 0.353 में, तो मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा सिमिलर वैल्यू की 4.544 मल्टीप्लाइड बाय माइनस 0.353 एंड दिस विल बिकम माइनस 1.604। तो आपको मेथड समझ में आ रहा होगा, इससे हम इसका सम करते हैं और इसमें हम इसका सम करके ये वैल्यूज हम पुट करते जाते हैं। ओके, तो सिमिलरली इसी प्रोसेस को मैं आगे बढ़ाता हूँ, आपको समझ में आ गया होगा। अगर डिटेल में आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो यू कैन कमेंट, मैं आपको एक और वीडियो इस टॉपिक पे बनाकर दे सकता हूँ। तो मैं थोड़ा जल्दी से इसकी सारी वैल्यूज लिख देता हूँ, जिससे बस बोलता जाऊँगा मैं, आप समझ लीजिएगा किसको किसको मैं सम कर रहा हूँ। ओके, सो नाउ फॉर एडिंग माइनस 1.4 माइनस 1.604, इसको और इसको ऐड करेंगे हम, एंड देन वी गो एंड मल्टीप्लाई विद दिस 0.333
and we got the value of plus 1.000 and उसी का मल्टीप्लाई हम माइनस 0.167 से कर देंगे, सो हमारे पास आ जाएगा 0.502. देन 1 प्लस 3.6 और उसका मल्टीप्लाई हम 1.47 से करेंगे, तो हमारे पास वैल्यू आएगी माइनस 0.676 और दूसरी वैल्यू आएगी माइनस 1.624. ओके, देन 1.624 का हम सम करेंगे 1.4 से और हम इससे जोड़ देंगे, सो यहाँ पर आ जाएगा प्लस 1.007 और इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा प्लस 0.505. सिमिलरली इसको हम 3.6 से जोड़ के 0.147 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस 0.677, यहाँ पर आएगा माइनस 1.626. सिमिलरली माइनस 1.626 का सम हम माइनस 1.4 से करेंगे, सो वहां पर हमारे पास आएगा उसका जब हम मल्टीप्लाई करेंगे सो हमारे पास आएगा प्लस 1.008 और यहां पर आएगा प्लस 0.505. ओके, और सिमिलरली इसका जब हम 1.008 का सम 3.6 से कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस 0.677, यहां पर भी आ जाएगा माइनस 1.627. तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि सेम वैल्यूज रिपीट हो रही हैं ऊपर की, तो यहां पर हम कंक्लूड कर देंगे अपना स्टेटमेंट. क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो यहां पर वैल्यूज रिपीट होने लगी, लगभग रिपीट होने लगी हैं, तो यहां पर हम कंक्लूड कर देंगे अपना. ठीक है, तो जब हमें ये वैल्यूज मिल जाएंगी तो आपको समझ में आ गया होगा, सबसे लोगों को टफ यही प्रोसेस लगता है कि ये टेबल कैसे. ठीक है, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, जब हमारे पास ये वैल्यूज आ जाएंगी तो इसके बाद हम अगली अपनी प्रोसेस पे जाएंगे, तो कैलकुलेशन ऑफ द फाइनल मूवमेंट. कैलकुलेशन ऑफ द फाइनल मूवमेंट के लिए हम कुछ नहीं, सिंपल हमारे पास एक फॉर्मूला है, हम उसे पुट कर दें. ओके, सो यहां पर जो आपकी जो ए बी के लिए पॉइंट बी पर दो वैल्यू आई हैं 0.677 और माइनस 1.627, सिमिलर सी पर आपको 1.008 और ये वैल्यूज आई हैं, इन्हीं वैल्यूज को हमें यहां पर पुट करना होगा. तो हमारे पास जो नेक्स्ट स्टेप है, फोर्थ, तो हमारी नेक्स्ट और लास्ट स्टेप होगा फाइंडिंग द फिक्स्ड एंड मूवमेंट. ओके, सो कैलकुलेशन ऑफ द फिक्स्ड एंड मूवमेंट के लिए या फाइनल मूवमेंट के लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी जिसका फाइनल मूवमेंट का फॉर्मूला ऐसा होता है, फिक्स्ड एंड मूवमेंट प्लस 2 × RF of near end plus RF of the far end. So हमें similarly इसका use करते हुए अपना use करना है formula का. So what we have to do, हम simple यहाँ पर ये एक table बना देंगे जिसमें first हम fixed end moment लिखेंगे. Okay, second हम लिखेंगे RF of near end. ओके, और RF ऑफ फार एंड, और हम लिखेंगे फाइनल मूवमेंट. फाइनल मूवमेंट हम यही फॉर्मूला लगा के लिख देंगे कैलकुलेट करके. तो ये हमारे पास हो गया पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी, दिस इज पॉइंट सी, दिस इज पॉइंट डी. तो हमारे पास वैल्यूज पहले से हैं, फिक्स्ड एंड मूवमेंट की वैल्यूज जो है हम यहां पर पुट कर देंगे सिमिलरली. तो यहां पर माइनस 6 है वैल्यू, ठीक है, और अगली वैल्यू है हमारे पास प्लस 6, यहां पर है माइनस 2.4, यहां पर है प्लस 3.6, यहां पर है माइनस 5, यहां पर है प्लस 4. आरएफ ऑफ नियर एंड की अगर मैं बात करूं, आरएफ ऑफ नियर एंड के लिए हमारे पास ये जो वैल्यूज हमारे पास पहले आई हुई हैं यहां पर, ये लास्ट वैल्यूज जो है हमारे पास, इन्हीं को हमें यहां पर पुट करना होगा. सिंपल, हम उन्हीं वैल्यूज को यहां पर पुट कर देते हैं. तो जैसे ही हम यहां पर पुट करेंगे तो हमारे पास यहां पर तो जीरो आ रहा था. ओके, यहां पर हमारे पास आ रही है माइनस 0.677, यहां पर आ रहा है माइनस 1.627, यहां पर आ रहा है प्लस 1.008, यहां पर आ रहा है प्लस
0.505 और यहां पर आ रहा है 0। फारेंड के लिए सिमिलर वैल्यूज को हम यहां पर इस वैल्यू को रखेंगे, इस वैल्यू को यहां रखेंगे, तो यहां पर 0.677, यहां पर 0। सिमिलरली यहां पर भी क्रॉस करेंगे तो यहां पर +1.008, यहां पर आएगा -1.627, यहां पर आएगा 0, यहां पर आएगा +0.505। तो यहां पर रखने पर इसको यहां सिमिलरली अब हम इनको ऐड कर देंगे विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला। तो फिक्स एंड मूवमेंट दो का मल्टीप्लाई करेंगे नियर एंड पर, तो इस रो में हमें दो का मल्टीप्लाई करके इनसे जोड़ देना है। तो हमारे पास जो फाइनल मूवमेंट बन के आएंगे वो आएंगे -6.677 +4.646। आप कैलकुलेट कर सकते हैं, यहां पर आएगा -4.646, यहां पर आएगा +3.989, यहां पर आएगा -3.990, यहां पर आएगा +5.505। जब ये वैल्यूज हमारे पास फाइनल मूवमेंट की आएंगी, इनके बेस पर हम बनाएंगे अपना बेंडिंग मूवमेंट डायग्राम। और मैं वो बेंडिंग मूवमेंट डायग्राम आपको जो आपका क्वेश्चन फिगर था उसी के साथ बनाकर दिखाता हूं। सो उसके लिए हमें अपने क्वेश्चन फिगर की तरफ जाना पड़ेगा। सो ये रहा हमारा क्वेश्चन फिगर, और सिमिलरली यहां पर मैंने बेंडिंग मूवमेंट डायग्राम थोड़ा सा पहले ही बना के रखा है। सारी वैल्यूज मैंने यहां पर पुट कर ली हैं, यही वैल्यूज आई थी 6.674, और ये हमने सिंपली मिला दिया। यहां पर UDL AB पर है, तो उसके लिए हमारे पास जो वैल्यू आएगी उसको वो वैल्यू कैलकुलेट करना मैंने आपको पिछले वीडियोस में सिखाया। जिन्होंने नहीं देखा वो वीडियो सीख सकते हैं, और जिनको नहीं आता वो कमेंट करके बताएं, मैं उन्हें फॉर्मूला बता दूंगा। ओके, तो इस टाइप में दिस वैल्यू इज 9 हियर, यहां पर पॉइंट लोड लगा हुआ था तो वहीं पर हम यहां पर इसको रखेंगे, और ये होगा 8, सॉरी ये है 6, दिस इज 6, यहां पर भी पॉइंट लोड यहां पर काम कर रहा था तो भी हम इससे मिलाएंगे, दिस इज 10। ओके, तो ये वैल्यूज हमारे पास आ गई। और ये जो शेडेड पोर्शन है आपका, तो यहां पर आपको अपना बेंडिंग मूवमेंट डायग्राम दिख रहा होगा, और ये शेडेड पोर्शन पूरा आपका बेंडिंग मूवमेंट डायग्राम ही कहलाएगा। तो ये सिंपल मेथड था कानीज मेथड को फाइंड करने का। कानीज मेथड होता क्या है, पूरा उसका डिटेल, और उससे कैसे हम कौन कौन सी वैल्यूज और कैसे हम एक न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं इसके बेस पर। अगर आपको किसी और टाइप का डाउट हो या किसी और प्रॉब्लम हो किसी और टॉपिक पे, तो आप मुझे कमेंट पर बताएंगे, तो मैं आपको कोई नया वीडियो भी दे पाऊंगा। तब के लिए थैंक यू, गुड बाय।